अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप लोग खैर खैरियत से होंगे। भाई आज हमने 30 बोर पिस्टल बनाई है आर्मी कलर में। ठीक है, बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, आप लोग इनको देख ली, बड़ी ज़बरदस्त बनी है। और इसमें सिंगल ब्रेस्टेड का ऑप्शन यहाँ पे हमने छोटा सा बटन लगाया है। ठीक है, इसके ऑप्शन मैं दिखाता हूँ भाई। इसमें 40-41 स्टील की बैरल है और इसके अंदर क्रोम भी है। ठीक है, और कलम कट जो है ना, इनका बैरल है, डिज़ाइन हमने इसको दिया है ना, ये डिज़ाइन है और ये इनका ऑप्शन है। अभी हम इस पर टेस्ट फायर भी करेंगे, तो देखते हैं भाई कैसी चीज़ है। ठीक है, आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और जो 22 साल से कम उम्र वाले बच्चे हैं ना, वो इन चीज़ों का शौक़ ना रखें। ठीक है, अभी टेस्ट फायर कर रहे हैं इसकी, देखते हैं कैसी चलती है भाई। ये बिल्कुल खाली हो गया, देख ले आप, ये मैगज़ीन। ठीक है, एक्चुअली एम्प्टी हो गया। अभी हम इस पे ब्रेस्टेड फायर करेंगे। ठीक है, तो ब्रेस्टेड करनी है, यहाँ पे छोटा सा बटन है, इसको उधर दबाना है, तो ये ऑलरेडी ब्रेस्टेड करेगी। ठीक है, देख ली भाई, एम्प्टी, ये भी खाली हो गया। बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है।